Hello students, today we will discuss about the scrotum. Now when you will see the scrotum, you realize that it is a cutaneous bag, and this cutaneous bag is present in the perineum. What is perineum? Perineum is an area which is present below the pubic arch, and posteriorly if you will go, you will find that it is extend till your coccyx. So between that area, which is actually the hidden area between the deep part of the thigh, we have the perineum, and in that area we have this cutaneous bag in the males, and that is known as scrotum. जब भी आप scrotum देखेंगे, इसकी surface पे आपको सबसे पहले क्या मिलते हैं? Wrinkles मिलते हैं, and these wrinkles are present because of a subcutaneous muscle, and that is known as Dartos muscle. And this Dartos muscle is an involuntary muscle because it is supplied by sympathetic system. Second thing is ki skin pe aapko sparsely arranged hairs milte hain. And there are large number of the sebaceous gland. That's why the scrotal skin again become the most common site of the sebaceous cyst. Apart from that, you are able to see a raphe. Now what is that raphe? This raphe actually indicates the fusion of embryological right and left half. Embryology में हमें दो structures मिलते हैं which are known as labio scrotal swellings. ये labio scrotal swellings जो right and left half में develop होती हैं, later on they will merge with each other, and in that condition you will have a single cutaneous bag. And outside on the surface we are able to see their line of fusion as a raphe. और इस raphe से अंदर एक septum जाता है, and ये raphe हमें right और left labioscrotal swelling के fusion की line को show करता है. ये labioscrotal swelling females में labia major बना रही है जहां पे fusion नहीं हुआ है, और males में scrotum बनाती है जहां पे दोनों swelling fuse होके एक raphe को show करते हैं. ठीक है, इसके बाद जब आप स्क्रॉटम देखेंगे, हमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो एग्जाम में पूछी जाती है, दैट इज अबाउट द लेयर्स ऑफ द स्क्रॉटम. सो यू शुड नो द लेयर्स, एंड व्हेन यू विल सी द लेयर्स ऑफ द स्क्रॉटम, दीज लेयर्स आर एक्चुअली कॉन्ट्रीब्यूटेड बाय द लेयर्स ऑफ योर स्पर्मेटिक कॉर्ड ऑल्सो. ठीक है, एक्चुअली होता क्या है कि व्हेन यू विल सी द स्पर्मेटिक कॉर्ड, and below the spermatic cord you will have the testis, anchoring of the testis. Now iski jo layers hain, ye jo layers hain, ye jaise jaise niche aati hain, ye scrotum mein aane ke baad is tarah se scrotum ka ek part ban jati hai. So they will take a distance from the testis. Ye testis se to dur chal jati hain, lekin dur jaake kiske sath merge ho gayi? Inner side of your scrotum. ठीक है, तो स्क्रॉटम में इस इन लेयर्स के बाहर क्या होगा? तो सबसे पहले जब आप स्क्रॉटम देखेंगे, तो यू हैव दिस इज योर एंटीरियर एब्डोमिनल वॉल एंड दिस इज योर स्क्रॉटल एरिया. नाउ ये जो स्किन है, दिस स्किन इज कंटिन्यू एज इट इज, एंड आई टोल्ड यू दैट दिस इज ए रिंकल्ड स्किन. अब इस स्किन के नीचे एंटीरियर एब्डोमिनल वॉल में यहां पे आपको दो लेयर मिलती हैं जो सुपरफिशियल फेशिया हैं. आउटर लेयर इज ए फैटी लेयर एंड इनर लेयर इज ए मेम्ब्रेनस लेयर. क्लियर, दिस आउटर लेयर इज नोन एज फेशिया कैंपर एंड इनर लेयर इज नोन एज फेशिया स्कारपाज. दीज आर द लेयर्स ऑफ एंटीरियर एब्डोमिनल वॉल. नाउ व्हेन यू विल सी दीज लेयर इन द स्क्रॉटम, you have a subcutaneous muscle layer which is present here, and it is actually the replacement of the fat in this camper layer. So here the superficial fascia is not having the fat, rather than you have Dartos muscle layer which is a involuntary muscle. Now this muscle is responsible for the wrinkling on the skin of testis. Now deep to that you have this layer which is again membranous still in the scrotum, and this layer is known as Cooley's fascia. This layer is known as Cooley's fascia, and this fascia is the continuation of membranous layer of anterior abdominal wall. यहां तक तो आप इसका continuation देख रहे हो.
अब इसके अंदर क्या हुआ, अब इसके अंदर ये जो स्पर्मेटिक फेशिया की लेयर्स हैं वो आएंगी, ठीक है। सो तीन लेयर तो स्क्रॉटम की अपनी नजर आ रही है, बाकी जो लेयर्स हैं वो किसकी लेयर्स हैं, इस स्पर्मेटिक कॉर्ड के चारों ओर की। तो जो सबसे बाहर वाली लेयर है स्पर्मेटिक कॉर्ड के बाहर की वो यहां हमें मिलेगी, ये जो लेयर है ये कहलाई एक्सटर्नल स्पर्मेटिक फेशिया, ये वाली लेयर क्या कहलाई, दिस लेयर इज हेयर एंड दिस इज नोन एज एक्सटर्नल स्पर्मेटिक फेशिया। इसके अंदर एक और लेयर है, ये लेयर क्या है, दिस इज द लेयर विच इज हेयर एंड दिस लेयर इज नोन एज क्रिमेस्ट्रिक फेशिया। इस क्रिमेस्ट्रिक फेशिया लेयर में मसल फाइबर्स भी होते हैं एंड दैट इज योर क्रिमेस्टिक मसल ऑल्सो एंड इट इज हेयर। सो आई एम ड्रॉइंग द मसल फाइबर्स, सो दिस इज क्रिमेस्ट्रिक मसल लेयर और यू कैन से क्रिमेस्ट्रिक फेशिया। Now deep to the cremastic fascia, if you will see the spermatic cord, it is covered by one more layer and this layer is hair and this layer is known as internal spermatic fascia. So this is your internal spermatic fascia. Clear? So when you will see the layers of testes, what are the layers of testes? Outer layer is contributed from the anterior wall continuation and inner layer contributed from the outer wall of spermatic cord. So total kitni layer ho gayi, skin, Dartos muscle, Cooley's fascia, external spermatic fascia, then this is your cremastic fascia and what next is internal spermatic fascia. Ab kya hua, ab ye hua ki ye jo testes hota hai, is testes ko jab aap dekhte ho to testes ek इस तरीके की बैलूनिंग होती है, वो बैलूनिंग आती है ऊपर से एंड दिस इज नोन एज प्रोसेसस वजाइनलिस। इसके अंदर टेस्टिस पीछे से इन्वेजिनेट करता है और पीछे से इन्वेजिनेट करने के बाद जैसे जैसे ये इन्वेजिनेट करता जाएगा ये लेयर आपस में पास आती जाएंगी और अल्टीमेटली यू विल हैव दिस टाइप ऑफ द अरेंजमेंट एंड ये जो स्ट्रक्चर है ये कहलाया ट्यूनिका वेजाइनलिस जिसकी दो लेयर आप देख रहे हो, ये बाहर वाली लेयर कहलाई पैराइटल लेयर और अंदर वाली क्या कहलाई विसरल लेयर, ठीक है। तो यहां पे अगर हम ड्रॉ करें तो सपोज दिस इज योर ट्यूनिका वेजाइनलिस, अब ये जो ट्यूनिका वेजाइनलिस है ये पोस्टीरियरली नहीं होती, इट इज नॉट प्रेजेंट पोस्टीरियर टू द टेस्टिस बिकॉज टेस्टिस पीछे से अंदर एंटर हुआ है, ठीक है। सो यहां पर यह आपका टेस्टिस है, ये क्या है हमारा, ये टेस्टिस है, क्लियर। तो अब ये जो टेस्टिस है इस टेस्टिस के बाहर यहां पे ये क्या है ट्यूनिका वेजाइनलिस का विसरल लेयर और ये क्या है ट्यूनिका वेजाइनलिस का पैराइटल लेयर, ठीक है। अभी और भी लेयर आएंगी, वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट द लेयर्स ऑफ द टेस्टिस, आई एम जस्ट एक्सप्लेनिंग यू द लेयर्स ऑफ द स्क्रॉटम। तो ये वाली जो थिकनेस हुई, ये वाली थिकनेस कंप्लीटली क्या हुई, लेयर्स ऑफ स्क्रॉटम। यानी अगर मैं इस स्पेस में एंटर होना चाहता हूं, दैट इज द स्पेस बिटवीन द विसरल एंड पैराइटल लेयर ऑफ ट्यूनिका वेजाइनलिस, तो मुझे कितने स्ट्रक्चर्स को पंक्चर करना पड़ेगा। सो मुझे पंक्चर करना पड़ेगा स्किन को, डार्टोज मसल को, कुलीज फेशिया को, एक्सटर्नल स्पर्मेटिक फेशिया को, क्रिमेस्ट्रिक फेशिया, देन इंटरनल स्पर्मेटिक फेशिया एंड लास्टली द पैराइटल लेयर ऑफ ट्यूनिका वेजाइनलिस, ठीक है। सो ये तो बात हो गई लेयर्स की, इस स्पेस की इंपॉर्टेंस क्या है, देखिए इस स्पेस में कई बार यू हैव द एक्सेसिव कलेक्शन ऑफ द फ्लूइड एंड दैट कंडीशन इज नोन एज हाइड्रोसील, हाइड्रो मींस फ्लूइड। सो जब भी हमारे पास ये कंडीशन क्रिएट होती है हाइड्रोसील, हाइड्रोसील की केस में अगर हम फ्लूइड टैपिंग करना चाह रहे हैं यानी इस स्पेस तक अप्रोच करना चाह रहे हैं तो हमें निडल पास करते टाइम इन सेवन लेयर्स को पंक्चर करना होगा, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि इसकी नर्व सप्लाई क्या है। देखिए यहां पे एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब भी आपसे नर्व सप्लाई ऑफ टेस्टिस पूछा जाए और नर्व सप्लाई ऑफ स्क्रॉटम पूछा जाए, दोनों में डिफरेंस है।
देखिए टेस्टिस जो है वो डेवलप होते हैं पोस्टीरियर वॉल ऑफ एब्डोमन में इन लंबार रीजन, और वो वहां से माइग्रेट होके अपने डेस्टिनेशन पे पहुंचे। माइग्रेशन इसलिए हुआ क्योंकि स्क्रॉटम जो होते हैं वहां पे बॉडी के कंपैरिजन में टेम्परेचर कम होता है, एंड दैट इज वन ऑफ द रिक्वायरमेंट टू फॉर्मेशन ऑफ योर स्पर्मेटोजोआ। ठीक है, तो जब टेस्टिस माइग्रेट होके स्क्रॉटम में पहुंचते हैं तो दे आर एक्चुअली कैरिंग द नर्व सप्लाई फ्रॉम देयर ओरिजिन, जबकि यहां पे हम ऐसा नहीं देख रहे हैं। ठीक है, तो ये जो आपका नर्व सप्लाई है, यहां पे दो तरीके का आप नर्व सप्लाई पढ़ेंगे, एक तो स्किन का सेंसरी सप्लाई और एक जो हमने मसल देखी है इनका नर्व सप्लाई। तो जो आपकी मसल है, अभी मैंने बताया कि डार्टोज मसल इज सप्लाइड बाय द सिंपैथेटिक सिस्टम, लेकिन ये जो स्किन है इसकी जो क्यूटेनियस सप्लाई है ये कहां से आती है? तो जो आप अगर इस स्किन की क्यूटेनियस सप्लाई देखोगे तो हम इसको दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, एंटीरियर एरिया एंड पोस्टीरियर लार्जर एरिया। एंटीरियर एरिया की जो स्किन है इसके अंदर नर्व सप्लाई आती है L1 रूट से, एंड दैट इज कैरीड बाय द जेनाइटल ब्रांच ऑफ जेनाइटो फीमोरल नर्व। ठीक है, और ये जो पोस्टीरियर सेगमेंट बचा इसकी नर्व सप्लाई आती है पुडेंडल नर्व से जो कि पेरिनियम में होती है, एंड दैट इज एक्चुअली कैरिंग द फाइबर्स फॉर S3 फ्रॉम S3। सो एंटीरियर सेगमेंट की नर्व सप्लाई की रूट वैल्यू होती है L1 और स्क्रोटम में पोस्टीरियर पार्ट की नर्व सप्लाई की रूट वैल्यू होती है S3। ये S3 कहां से है? ये आती है स्क्रोटल ब्रांच ऑफ योर पुडेंडल नर्व प्लस ऑल्सो द ब्रांच ऑफ पोस्टीरियर क्यूटेनियस नर्व ऑफ थाई से आती है। ठीक है, लेकिन हमारे लिए ये वाला जो नर्व रूट है ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सबसे ज्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। क्यों? बिकॉज यहां पे हमारे को एक टर्म आती है एंड दैट टर्म इज नोन एज क्रिमेस्ट्रिक रिफ्लेक्स। व्हाट इज दैट? क्रिमेस्ट्रिक रिफ्लेक्स। ये रिफ्लेक्स क्या है? ये रिफ्लेक्स ये है कि जब भी हम इनर पार्ट ऑफ द थाई को स्ट्रोक देंगे, स्किन के ऊपर अगर हम स्टिमुलेशन करेंगे साइमल्टेनियसली, उसी साइड का टेस्टिस हमें ऊपर की तरफ कॉन्ट्रैक्ट होता हुआ नजर आता है। ठीक है, ऐसा क्यों हुआ? इसके लिए आपको रिफ्लेक्स में दो पार्ट पता होने चाहिए कि सेंसेशन किससे गया और मोटर कमांड किससे आया। सेंसेशन लेके गया फीमोरल ब्रांच ऑफ जेनाइटो फीमोरल नर्व। ठीक है, और लेके नीचे कौन आया? आंसर इज जेनाइटो फीमोरल नर्व। यानी अल्टीमेटली क्रिमेस्ट्रिक रिफ्लेक्स के लिए कौन सी नर्व रिस्पॉन्सिबल है? जेनाइटो फीमोरल नर्व। इसकी फीमोरल ब्रांच इस सेंसेशन लेके गई और L1 सेगमेंट तक गई। L1 सेगमेंट से जो कमांड नीचे आए वो किसको सप्लाई कर रहे हैं? जेनाइटल ब्रांच ऑफ जेनाइटो फीमोरल नर्व किसको सप्लाई कर रही है? क्रिमेस्ट्रिक मसल को। सो ये जो क्रिमेस्ट्रिक मसल है, दिस क्रिमेस्ट्रिक मसल इज सप्लाइड बाय जेनाइटल ब्रांच ऑफ जेनाइटो फीमोरल नर्व, एंड दिस जेनाइटल ब्रांच ऑफ जेनाइटो फीमोरल नर्व कॉजेज कॉन्ट्रेक्शन ऑफ द क्रिमेस्ट्रिक मसल लेयर, एंड दैट्स व्हाई व्हेन देयर इज अ कॉन्ट्रेक्शन यू हैव द एलिवेशन ऑफ द टेस्टिस। सो टेस्टिस का एलिवेशन होता है एंड दैट रिफ्लेक्स इज वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज जब आपके पास अनडिसेंडेंट टेस्टिस होते हैं, अगर हमारे पास एक बेबी है और वो उसके अंदर अनडिसेंडेंट टेस्टिस हैं, वहां पे अगर आप क्रिमेस्ट्रिक रिफ्लेक्स करोगे तो ये एब्सेंट होगा। क्यों एब्सेंट होगा? बिकॉज उस स्क्रॉटल सैक में एक तो टेस्टिस नहीं है, दूसरा वो सैक टेस्टिस ना होने की वजह से डेवलप भी नहीं हो पाता है। ठीक है, तो एब्सेंस ऑफ दिस क्रिमेस्ट्रिक रिफ्लेक्स इज वेरी इंपॉर्टेंट साइन ऑफ अनडिसेंडेंट टेस्टिस और क्रिप्टो ऑर्किडिज्म। ठीक है, सो इन नटशेल जब आप स्क्रॉटम पढ़ें तो स्क्रॉटम में दो चीजें बहुत अच्छे से ध्यान रखें कि व्हाट डू यू मीन बाय द लेयर्स ऑफ द स्क्रॉटम एंड व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द नर्व सप्लाई ऑफ द स्क्रॉटम एंड टेस्टिस। ठीक है, सो दिस इज व्हाट इज अबाउट द स्क्रॉटम। थैंक यू।